गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुचे ओडिशा चॉइस को। आज होचे मे मास 21 तारिख मंगलवार। चलतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेइबा पूर्वर समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखिबा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसथिबा ऑल बेल आइकन दबाइबा भूलिबे नहीं। यह सहित आपण मानकर केउं जिला निश्चय भाव कमेंट करेंगे। चलतु खबर उपरे नजर पकेइबा। लेट्स स्टार्ट। अपडेट होचे एणिकी वर्ष को 2 थर बोर्ड परीक्षा देबे मैट्रिक पिला 2025 रु द्वादश पिला भी हेबे सामिल। देश में मैट्रिक और द्वादश श्रेणी पिलांकर परीक्षा प्रणाली रे एक बड़ परिवर्तन देखा मिल पारे। आसंता वर्षरो मैट्रिक पिलांक पई वार्षिक 2 थर बोर्ड परीक्षा अनुष्ठित करैबा नै आलोचना हेउचे। एथिपाई लॉजिस्टिक विकसित करैबा पई निर्देश दिया जाइथिबा सूचना मिलेছে। तेबे आसंता 2025-26 शिक्षा वर्षरो एही नियम लागू करा जाई पारे बोले सीबीएसई आसंता शिक्षा वर्षरो सेमिस्टर प्रणाली को खारज करुथिबा सूचना मिली अछि। परवर्ती अपडेट होचे केउठी पानी तो आ केउठी मोबाइल नेटवर्क विभिन्न समस्या नहीं भोट वर्जन कले ए सबु ग्रामर भोटर। सुंदरगढ़ रे बस्ती पेतांकर भोट वर्जन पूर्व निष्पत्ति अनुसार भोट वर्जन करिसंती। एमसीएलए वसुंधरा और महालक्ष्मी कोयला खଣି बस्तीवित गाँवर भोटर प्राय 14 खंड गाँवर 7टी गाँवर भोटर भोट वर्जन करिथिबा सूचना आसुअछि। परवर्ती अपडेट होचे गृहिणी खुशी खबर आसिला। आश्वस्तिकर खबर कमिला तेल दर सस्तारे किणी पारिबे बे खाइबा तेल। जदि आपण सोरिष तेल अर्थात खाइबा तेल किणिबाकू चिंता करिसंती तेबे वर्तमान आपणक पई आसीअछि एक भल खबर। सोरिष तेलर लिटर पिछा 120 रु 150 टंकार उपलब्ध, किंतु एणिकी आपण एही तेल को लिटर पिछा 100 टंकार कम मूल्य रे किणी पारिबे ऑनलाइन रे सूचना आसुअछि। परवर्ती अपडेट होचे बीजेडी विधायक शारदा नायक को उठाई नेला पुलिस। जानंतु कारण। तेबे बूथ भितर भोटिंग चलुथिबा बेले बीजेडी विधायक प्रार्थी शारदा नायक पोलिंग बूथ भितर को पशिबा को चेष्टा करुथिले। एहाको बूथ भितर थिबा बीजेपी और कांग्रेस एजेंट माने विरोध करथिले। तेबे निर्वाचन भितर बड़ खबर सामना को आसीअछि बे शारदा नायक को उठाई नेचे पुलिस। परवर्ती अपडेट होचे आसंता 23 तारिख रे ओडिशा आसीबे योगी आदित्यनाथ। बीजेपी फोकस रे बे रहिछि ओडिशा। एथिपाई केंद्रीय बीजेपी नेतृवृंद एवं ओडिशा मुहा होइछन्ते। एही परिप्रेक्षी रे ओडिशा आसीबे उत्तर प्रदेशर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। आसंता 23 तारिख रे ओडिशा आसीबे उत्तर प्रदेशर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सूचना आसुअछि। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशार सबु सेक्टर को कब्जा करिसंती बीजेडी र जणे माफिया। जून 10 रे भंगा जीवनटा बीजेडी ओडिशा को देइछि लैंड सैंड कोयला माफियागिरी रे पूरा 24 घंटा लागिछंती बीजेडी नेता। जणे माफिया अछंती जे प्रति सेक्टर रे ऊपर कब्जा करी रहिछंती। तेबे जून 10 रे बीजेपी सरकार आसिले एही माफियार अंटा भंगा जीव। कटक निर्वाचनी सभारे बीजेडी रो माफिया राजर गुमर खोली बर्षिछंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। परवर्ती अपडेट होचे संभाव्य बात्या को नहीं मत्स्यजीवी पई जारी हला सतर्क सूचना। बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा संभाव्य बात्या को नहीं ओडिशा सरकार स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर तेबे सत्यव्रत साहू सतर्क सूचना जारी करिछंती। तेबे बात्या को नहीं आसला बड़ खबर। तेबे क्यों ठिकण बात्या को नहीं बड़ खबर रहुचे आसंतो जानिबा। आज पूर्वाह्न 8:30 समय रे दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइছে। मे 22 तारिख सुधा यह पश्चिम बंग दिग को गति करी केंद्रीभूत हेबार संभावना रहिছে। तेबे मे 24 तारिख रे यह बंगोपसागर केंद्रीय इलाकार लघुचाप रूप नहीं पारे।
यार प्रभाव घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बही पारे। तेबे मे 23 तारिख सकाळु केंद्रीय बंगोपसागर रे आखपाख अंचल को विस्तार करिब। तेबे मे 24 तारिख बेलू पवनर बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर बहिबार संभावना रही। तेबे सबको दृष्टि रखी मत्स्यजीवी को सतर्क सूचना जारी करा जाई अच्छे। एथिरे कुहा जाइछे कि एही समय रे मत्स्यजीवी माननको समुद्र भितर को जीवाको बारण करा जाइछे। यह सहित जो मत्स्यजीवी माने समुद्र को माछ धरिबा को जाउछन्ति सेमाने यथाशीघ्र स्थल भाग को फेरी आसिबा को मध्य परामर्श दिया जाई अछि। तेणु सतर्क रुहंतु, बात्या माड़ होई पारे। परवर्ती अपडेट होचे महाप्रभुंकर रत्न भंडार चाबी तमिलनाडु पळाइछे। महाप्रभु जगन्नाथ रत्न भंडार चाबी ओडिशारू तमिलनाडु पळाइथिबा लोकंकु केबे भी क्षमा करिबे नाही। राज्यवासी बीजेपी सरकार आसिबा क्षणी रत्न भंडार चाबीर राज खोलिब। जांच रिपोर्ट को सार्वजनीन कराजिब। जदि किछि गड़बड़ थिबो मोदी काहाकु छाड़िबे नाही। तेबे काली अनुगुल और कटक निज निर्वाचनी सभा रत्न भंडार चाबी हजिबा प्रसंग को उठाई एपरी टार्गेट करिथिबा मोदी सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होचे धोखा देला चीन बुद्धि शिखिला मालदीप राष्ट्रपति मोहम्मद मोइजी को चीन ठारो बड़ झटका लागिचे। निजको बंधु बोली कुहाउथिबा चीन स्पष्ट करिसंती जे मालदीपर ऋण छाड़ करने नहीं तार कौनसी योजना नहीं। ऋण छाड़ पाई चीन को निवेदन करिथिबा बेले मालदीप सहित किछि एमिति करिसंती ड्रैगन एबे ऋण छाड़ करिबे नाही, टंका उपरे सुध नेबे बोली कहिसंती। परवर्ती अपडेट होचे केजरीवालंकर न्यायिक हेफाजत अवधि आउ 14 दिन बढ़ा जाऊ। दिल्ली मत दुर्नीति मामला अभियुक्त दिल्लीर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल एवं अंतरणीय जामिन रे जेल बाहर अछंती। तेबे प्रबंधन निर्देशालय ईडी कोर्ट रे एक आवेदन करिছে। एही आवेदन रे ईडी कोर्ट को गुहारी करिसंती कि 2 जून पर केजरीवालंकर न्यायिक हेफाजत 14 दिन जाए बढ़ा जाऊ कहिसंती। परवर्ती अपडेट होचे राशन कार्ड को ने आसला 2टी बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर। राशन कार्ड थिबा लोक माने जानंतु बड़ अपडेट आसी अछि। मागणा राशन नेउथिबा लोकंको लागिपारे झटका। सरकार रुद्धु करिबे एमानंकर कार्ड। जदि आपण पीएम गरीब कल्याण योजनार लाभ उठाउछन्ति तेबे एही खबर आपण मानंक पई अत्यंत गुरुत्वपूर्ण होई पारे। मागणा राशनर लाभ उठाउथिबा लोकंको लागिपारे बड़ झटका। कारण विभाग एपरी लोकंकर तथ्य प्रस्तुत करिছে जो माने प्रकृत रे मागणा राशन पाई योग्य नुहंती। 5 वर्षर अयोग्य हिताधिकारींकर तथ्य विभाग प्रस्तुत करिছে। वर्तमान एपरी कार्ड गुड़िक को रुद्ध कराइबा पाई एक योजना प्रस्तुत करा जाउছে। तेबे सरकार एजावर्त कौनसी सरकारी घोषणा करि नाहंती। हेले विभागीय अधिकारी माने विश्वास करती जे यही कारण योग्य व्यक्तिंकर तेबे अधिकार उल्लंघन होउचे। जो माने प्रकृत में मागणा राशन पाई योग्य से माने राशन पाइबा को सक्षम हो नाहंती। तेणु एक तालिका प्रस्तुत करिबा परे नकली राशन कार्डधारींकर विरुद्ध रे कड़ा कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली सूचना आसु अछि। एहारी फଳରେ ଏବେ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ପାଇବା ଯୋଗ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତି ନୁହେଁ ସେମାନଙ୍କର ପାଖାପାଖି 5 କୋଟି ରାସନ କାର୍ଡ଼ ବାତିଲ କରାଯାଇପାରେ ବୋଲି ସୂଚନା ରହୁଅଛି। ଏଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ଷ୍ଟେଟ୍ର ଲିଷ୍ଟ ଜାରି କରାଯାଇଛି। ଏହା ସହିତ ଆଉ ଏକ ବଡ଼ ଖବର ଆସିଅଛି। ଯେଉଁମାନେ ରାସନ କାର୍ଡ଼ ପାଇଁ ନୂଆ ଆବେଦନ କରିଥିଲେ ସେମାନଙ୍କର ନୂଆ ଲିଷ୍ଟ ଆସିସାରିଛି। ଆପଣମାନେ ଏବେ ଆପଣଙ୍କର ନୂଆ ଲିଷ୍ଟ ଅନଲାଇନରେ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ। चेक करिबा परे किछि दिन मध्य आपण मानको ब्लॉक स्तर रे एही कार्डटी मिले जिव। आपण माने चेक तुरंत करंतु। एहा सहित एबे नुआरे मध्य आवेदन करि पारे। परवर्ती अपडेट होचे युव गोष्ठी को भत्ता देबे सरकार। मासको मिलिबो 5000 टंका। बेकारी युव गोष्ठींकर सहायता जोगाइबा आरंभ करिसंती सरकार।
ग्रेजुएशन बा स्नातकता हासिल करुथिबा बेकारी को मासिक 5,000 टंका जोगाई दियाजिब। सेहिभଳି पोस्ट ग्रेजुएट और स्नातकोत्तर करिथिबा बेकारी को मासिक 7,500 टंका जोगाई देबाको घोषणा करा जायचे। देश में बेरोजगारी संख्या द्रुत गति वृद्धि पाइबारे लगिचे। अनेक योग्य आश्रयी को कौन प्रकार निजुक्ति मिल पारुना। यहाको दृष्टि रखी सरकार सेमानंको सामाजिक सुरक्षा जोगाई देबाको निश्चिंत करिसंते। तेबे भत्ता जोगाई सेमानंको निजुक्ति खोजिबारे सहायता करुछंते सरकार। विधानसभा निर्वाचन समय रे बेकारी भत्ता जोगाई देबाको घोषणा करिथिले सरकार। तेबे सरकार को आसीबा परे तुरंत निज प्रतिश्रुति रक्षा करिथिले केजरीवाल। जहाँ एबे छात्र छात्री माने फायदा नेउछंते। एबे सेमानंको 5,000 एवं सेहीपरि स्नातकोत्तर ग्रेजुएट करिथिबा बेकारी को 7,500 टंका मिलुअछि। परवर्ती अपडेट होचे चाषी पई खुशी खबर। एही दिन आसीब पीएम किसान योजनार टंका। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना रे सामिल थिबा चाषी पई खुशी खबर। कारण एथिरे सामिल थिबा चाषी पई सरकार बड़ प्रतिश्रुति एवं निष्पत्ति नेइछन्ते। पीएम किसान सम्मान निधि योजना रे सामिल थिबा चाषी को खूब शीघ्र 17तम किस्ती टंका मिलिब। तेबे 17तम किस्ती रे चाषी अकाउंट को 2,000 टंका लेखाएं आसिब। जहाँ वर्ष को 3टी किस्ती रे 6,000 टंका मिलुचे। एबे द्वितीय किस्ती एबे 2,000 टंका मिलिब। तेबे किछि गणमाध्यम रिपोर्ट अनुसार मे मास शेष सप्ताह रे चाषी अकाउंट को एही योजनार 2,000 टंका आसिब सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे भारतीय वायुसेना रे चाकरी करिबाकू स्वप्न देखुथिबा युववर्गंक पई खुशी खबर। भारतीय वायुसेना रे IAF रे चाकरी करिबाकू स्वप्न देखुथिबा युववर्गंक पई खुशी खबर। एयरमैन ग्रुप वाई अधीन रे मेडिकल असिस्टेंट पदवी पूर्ण हेब। एने AIAF विज्ञप्ति प्रकाश करिचे। एही नियुक्ति माध्यम रे AIAF रे ग्रुप मेडिकल असिस्टेंट पदवी पूर्ण हेब। ऑनलाइन माध्यम रे एही आवेदन करिबाकू पड़िबो। बस एही थला इंफॉर्मेशन। वीडियो शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।